टस्कडी कॉफ लॉजेंजेस ऑरेंज फ्लेवर का उपयोग। गले को आराम पहुंचाना सूदिंग। ये लॉजेंज गले की खराश और जलन को शांत करते हैं। खांसी को रोकना। ये खांसी को नियंत्रित करने में मदद करता है, खासकर सूखी खांसी में। संक्रमण से बचाव। इसमें ऐसे तत्व होते हैं जो बैक्टीरिया और अन्य संक्रमण को रोकने में सहायक होते हैं। उपयोग करने का तरीका। लॉजेंज को धीरे धीरे मुंह में घोलें। इसे चबाएं या निगलें नहीं। डॉक्टर के निर्देशानुसार इस्तेमाल करें। सावधानियां। बच्चों की पहुंच से दूर रखें। यदि खांसी लंबे समय तक बनी रहती है तो डॉक्टर से संपर्क करें। आप इसे गले की खराश, खांसी और संक्रमण में त्वरित राहत पाने के लिए उपयोग कर सकते हैं।